ऐसे आप लोग, मेरे पास आज एक आया है इको स्पोर्ट फोर्ड का। इसका जो प्रॉब्लम है, इसी डायरेक्शन मूड जैसे चेंज करेंगे तो एबनॉर्मल नॉइज़ आएगा, देख सकते हैं। देख सकते हैं एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा है। यही रहा हमारा प्रॉब्लम, जो बहुत एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा है, बहुत ज़्यादा ही। तो इसको करेक्शन करने के लिए पहले क्या करेंगे, पहले हम लोग जो है ना, इसमें एयर मार के क्लीन करेंगे, क्योंकि अंदर से हाथ नहीं जाएगा, जिसके कारण एयर मार के करना पड़ेगा। पहले एयर मार के देखूंगा जो कहाँ से नॉइज़ आ रहा है। एयर मार के इसको पहले क्लीन करेंगे, उसके बाद इसके ऊपर लुब्रिकेंट करेंगे। पहले करते एयर फ्लशिंग। लुब्रिकेंट हो चुका है, देख सकते हैं। अभी ऑपरेट कर रहा हूँ, बट एबनॉर्मल नॉइज़ नहीं आ रहा है। अभी बिल्कुल ओके, देख सकते हैं। अभी प्रॉपर वर्किंग है। तो अभी ऑपरेट कर रहा हूँ, देख सकते हैं। बिल्कुल ओके है अभी। वीडियो अगर अच्छे लगेगा, लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।